कफ, खांसी और थ्रोट इन्फेक्शन। इसके लिए मैं आपको आज एक ऐसा घरेलू नुस्खा देने वाला हूँ जिसको आप लेते ही पहले डोज से ही आपको गले में आराम मिलना शुरू हो जाएगा। होता क्या है, लोग थोड़ा सा मौसम बदलता है और बीमार हो जाते हैं। गले में इन्फेक्शन, वायरस, जर्म्स लंग्स पे जाके अटैक करते हैं और दुनिया भर की प्रॉब्लम हो जाती है। गले में सूजन और गला अंदर से स्वेल कर जाता है या फिर टॉन्सिल निकल आते हैं और गले के अंदर छोटे छोटे से दाने दाने हो जाते हैं और कई बार खास कर गले में छाले तक पड़ जाते हैं और छाती भी दुखने लगती हैं। और उसके लिए फिर आप बाजार में डॉक्टर के पास जाओ, वो आपको एक हेवी एंटीबायोटिक लिख के देगा, साथ में कोई स्टेरॉइड या कफ सिरप भी दे देगा। लेकिन तब भी वहाँ ये लेने के बाद भी 4 या 5 दिन तक गला ठीक नहीं होता है। तो उसके लिए जो मैं आपको घरेलू तरीका बताने जा रहा हूँ, आप इसको यूज करना शुरू करें और ये पहले डोज से ही 100% आपकी बॉडी में वर्क करना शुरू कर देगा। और उसके लिए हमें सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट चाहिए और वो भी है आयुर्वेदिक। पहला इंग्रेडिएंट है अदरक, दूसरा काली मिर्च और हनी, शहद। और जो हमारा पहला इंग्रेडिएंट है जिंजर। और जिंजर की ये प्रॉपर्टी होती है कि वो हमारे बॉडी में नेचुरल एनाल्जेसिक का काम करता है, जिससे हमारे गले का दर्द ठीक हो जाता है और कफ भी रिड्यूस हो जाती हैं। हमें एक बड़ा टुकड़ा अदरक का लेना है और इसको अच्छे से ग्रेट कर लेंगे और अदरक का पेस्ट तैयार हो जाएगा। अगर आप चाहे तो इसको ग्राइंडर मिक्सी में भी पीस सकते हो। और हमारा दूसरा इंग्रेडिएंट है काली मिर्च। काली मिर्च का भी गर्म तासीर होता है और एंटी इन्फ्लेमेटरी का काम करती है। हम 4 से 5 काली मिर्च ले लेंगे और उसको भी अच्छे से पीस के पाउडर बना लेंगे उसका, और उसको अदरक के साथ ऐड कर देंगे। तीसरा जो प्रोडक्ट है हमारा वो है हनी। हनी को हम 2 चम्मच लेंगे और उसको अदरक और काली मिर्च के पाउडर में मिक्स कर लेंगे। और हनी एक नेचुरल सुगर का काम करती है जो गले के अंदर जाकर उसको इरिटेशन कम करती हैं। और इन तीनों को हमको अच्छे से मिलाकर मिक्स कर देना है। और चौथा जो इंग्रेडिएंट इसमें ऐड कर रहे हैं वो है लहसुन। ये ऑप्शनल है, अगर आपको लहसुन सूट होती हो तो आप इसमें जरूर ऐड करें या फिर इसको स्किप कर सकते हो। और लहसुन में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो बैक्टीरियाज को मारने का काम भी करती हैं और बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। और गार्लिक के हम 3-4 पीस ले लेंगे और उसका भी एक पेस्ट बना लेंगे और उसको हम इस सॉल्यूशन में ऐड कर देंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा सॉल्यूशन तैयार हो गया है। और इस सॉल्यूशन को हमको दिन में 3 बार लेना है और इसको आप 3 से 4 दिन तक ले सकते हो, जब तक कि आपको पूरा फायदा ना हो जाए। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये रेमेडी पसंद आई होंगी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए।